फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे अल्फाबेट्स और मैं आपसे लास्ट में पूछूंगा कौन सा अल्फाबेट्स आता है। ए बी बी सी सी डी डी ई एफ जी एच आई जे के एल एम एन ओ पी क्यू आर एस टी यू वी डब्ल्यू एक्स वाई जेड। फ्रेंड्स, मैंने आपसे कहा था मैं लास्ट में पूछूंगा कौन सा अल्फाबेट से आता है। अब बताइए। डी फॉर डेटॉल। वेरी गुड, डी फॉर डेटॉल। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसे और सीख पाए।